भारतीय संविधान को तैयार करने में बीकानेर की भी भागीदारी रही। पहले जहां बीकानेर रियासत का दर्जा था, तो यहां बीकानेर रियासत के प्रधानमंत्री रहे ठाकुर जसवंत सिंह जी ने संविधान के प्रारूप और नोट्स बनाए थे। ठाकुर जसवंत सिंह संविधान निर्माता समिति में शामिल थे। ठाकुर जसवंत सिंह ने अपने टाइपराइटर से ही संविधान के कई नोट्स और प्रारूप बनाए थे, लेकिन उनका टाइपराइटर आज भी सुरक्षित और सही स्थिति में है। यह पीले रंग का टाइपराइटर काफी अहम है, इसलिए जसवंत सिंह जी के परिवार के लोग आज भी इसे संभाले हुए हैं। हालांकि अभी इसका कोई उपयोग नहीं लेते हैं, लेकिन टाइपराइटर आज भी सही चालू की स्थिति में है। इस टाइपराइटर का साइज भी छोटा है, ऐसे में पहले लोग इस टाइपराइटर को बैग या अटैची में डालकर ले जाते थे। ठाकुर जसवंत सिंह बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के छात्र और मदन मोहन मालवीय के शिष्य थे। भारतीय संविधान का प्रारूप बनाने की जिम्मेदारी मदन मोहन मालवीय के पास थी। उन्होंने बीकानेर के ठाकुर जसवंत सिंह पर भरोसा जताकर यह जिम्मेदारी उन्हें दी। ठाकुर जसवंत सिंह ने यूनिवर्सिटी के 17 छात्र के सहयोग से अपने बीकानेर स्थित दाऊदसर हाउस में संविधान प्रारूप बनाया है। जसवंत सिंह के परिवार के सदस्य दिग्विजय सिंह ने बताया कि यह टाइपराइटर जसवंत सिंह जी का है। इससे वे लेटर को टाइप करने में उपयोग करते थे। संविधान के लेटर, नोट्स आदि सभी चीजें इस टाइपराइटर से करते थे। यह टाइपराइटर करीब 100 साल से 150 साल पुराना है। इस टाइपराइटर को लंदन से खरीदा गया था। महाराजा गंगा सिंह जी के साथ जब जसवंत सिंह जी लंदन जाया करते थे, तब उन्होंने यह टाइपराइटर खरीदा था। इस टाइपराइटर को आज भी संभाल के रखा गया है। यह टाइपराइटर आज भी सही तरह से कार्य करता है। ये टाइपराइटर महाराज जसवंत सिंह जी साहब का टाइपराइटर था और ये जसवंत सिंह जी साहब अपने लेटर्स और जो भी प्रिंटिंग होती थी उसके लिए ये यूज़ करते थे। और संविधान जो भारत का बना था उसके लेटर्स, नोट्स, ये सारे सब कुछ जसवंत सिंह जी साहब इसी टाइपराइटर पे बीकानेर में बनाया करते थे। ये टाइपराइटर करीब करीब मेरे हिसाब से प्री इंडिपेंडेंस टाइम का है और शायद इसका खरीद भी जब ये महाराज गंगा सिंह जी साहब के साथ विदेश जाते थे तब की ही मेरे ख्याल से ये लंदन में ही खरीदा गया था। ये टाइपराइटर हमने संभाल के रखा हुआ है और ये बिल्कुल वर्किंग टाइपराइटर है। इसकी मेंटेनेंस भी करवाते हैं और आज भी अगर इसको यूज़ करना हो तो ये यूजेबल टाइपराइटर है।